आज मैं चिंटू की दुकान पर कुछ खाने के लिए लेने गई तो चिंटू ने मुझे 5-5 रुपए के मिनी पफ दे दी जिसमें इनाम में ज्वेलरी निकलती है। दरअसल मैंने 5 पैकेट लिए हैं। जब मैंने पहला पैकेट खोला तो उसमें एक रिंग निकली। रिंग निकल तो रही है पर ये रिंग तो बहुत छोटी है। आप प्लीज वीडियो लाइक जरूर कर दिया करो। दूसरे में भी रिंग ही निकली। अरे कोई झुमका झमका ही निकल जाओ। जब तीसरा पैकेट खोला तो उसमें मोटी वाली रिंग निकली। मुझे लगता है हर उंगली के लिए रिंग ही निकलेगी। जब चौथा पैकेट खोला उसमें भी रिंग ही निकली। मेरे पास तो रिंग ही रिंग होगी। अरे अब तो कुछ और निकल जा। अब 5वें पैकेट में देखते हैं क्या निकलता है। इसमें तो बालों में लगाने वाली हेयर